लगातार खांसी एक चिंता का विषय है। आपकी खांसी को दूर भगाने की प्रतिबद्धता लेकर आए हैं संजीवनी महानंदा आपके लिए एक ऐसी औषधि जो दे सर्दी, खांसी और गले की खराश से तुरंत आराम। महानंदा कफ सिरप है तुलसी, लौंग, जायफल द्वारा निर्मित किया गया एक उपाय जो खांसी को पैदा करने वाले बैक्टीरिया पर तुरंत असर करे और आपको दे एक आरामदायक सुबह। अब खांसी को कहे ना महानंदा कफ सिरप के साथ।